6, Units and Measurement. Today we will discuss the third use of dimensional analysis. We have done the first two uses. Just like the first, we have done the to check the accuracy of a given formula, that is whether the formula is dimensionally correct or not. And we have done an assignment based on that also. Then we have discussed about the second use, that is to drive the formula, or uske related bhi humne bahut sare questions discuss kar liye the. Today we move on to the third use of the dimensional analysis, that is how to convert one system of unit into another. Aaj hum discuss karenge ki kaise ek system ko dusre system mein kaise convert kara jata hai. Thoda sa recall karwata hu parallel topic. Humne first lecture ke andar padha tha in order to specify the units of the quantities, physical quantities, whether it is a fundamental or it is a drive one, three se char type ke system humne discuss kiye the, just like the FPS system, CGS system, MKS system and SI system. Today we are going to convert one system of unit into another. Ki agar mass kilogram mein hai, that is the SI system, agar usko kilogram se gram mein convert karna hai, gram is the another system, तो किस मेथड से करा जाता है. सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, द टॉपिक इज हाउ टू कन्वर्ट वन सिस्टम ऑफ यूनिट इनटू अनदर. इस यूज को स्टार्ट करने से पहले, थर्ड टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले कुछ इनिशियल बेसिक्स, सो लिसन वेरी केयरफुली. बट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, इफ यू वांट टू स्पेसिफाई अ फिजिकल क्वांटिटी देन द टू पैरामीटर्स शुड बी रिक्वायर्ड. अगर आपने किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करना है, तो द टू पैरामीटर्स आर, वन इज अ नंबर एंड सेकंड इज अ यूनिट. मतलब अगर आप इन दोनों में से एक पैरामीटर को भी छोड़ देते हो, देन वी आर नॉट एबल टू स्पेसिफाई अ फिजिकल क्वांटिटी. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दैट. सो हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन को यूटिलाइज करते हैं, एक फॉर्मूला ड्राइव करवाता हूं जो हमें इस थर्ड यूज के अंदर यूटिलाइज करना है. सो क्या करूं, मैंने उसने आपको बताया था कि नंबर और यूनिट चेंज करने से क्वांटिटी चेंज नहीं होती है. जस्ट लाइक अगेन आई एम गिविंग यू द एग्जांपल कि मास की वैल्यू 1 किलोग्राम है, एमपी से दैट किलोग्राम इज द एसआई सिस्टम, कन्वर्ट इट इनटू द सीजीएस सिस्टम. सीजीएस सिस्टम में कन्वर्ट करता हूं, सीजीएस कैन बी सेड 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम हो गए. कैन बी सेड दैट नंबर भी चेंज, दिस इज द नंबर n1, दिस इज द यूनिट u1, this is the number n2, unit kya ho gaya u2, physical quantity pehle bhi q hai, ab bhi same hai. Iska matlab kya hai, number change hote aate hain jab hum systems ko change karte hain, number will change, units will change, but the physical quantity remains as it is. So now I will use this concept here. Look at the board. Suppose there is a physical quantity in any one system, किसी भी एक system के अंदर, किसी भी system का मतलब it may be SI system, it may be CGS, FPS, कुछ भी लिख सकते हैं. किसी एक system में उसका number n1 था और उसके unit u1 थे. फिर हमने क्या करा, उस system को change कर दिया, किसी और system में चले गए. क्या होगा, n1 convert होगा, क्या बन जाएगा n2, just like this one, number change हो जाता है, unit change हो जाते हैं, but quantity change नहीं होती. नया यूनिट क्या हो गया, U2 हो गया, बट कैन बी से दैट फिजिकल क्वांटिटी सेम रही. वंस अगेन पहले वाले केस में क्या आया, Q एक फिजिकल क्वांटिटी है, उस फिजिकल क्वांटिटी का नंबर n1 है, यूनिट u1 है, इसमें किसी एक सिस्टम के अंदर मैं इसको नंबर 1 लिखता हूं. फिर मैंने क्या किया, मैंने सिस्टम चेंज कर दिया. सिस्टम चेंज करने से क्वांटिटी चेंज नहीं होगी, नंबर चेंज हो जाएगा, यूनिट चेंज हो जाएगा. सो कैन आई से इट इज अबाउट द change of system, but when we are changing the system, definitely number will change, definitely unit will change, but physical quantity कभी change नहीं होती है, and that's a main part of this particular topic. Now again, I'm taking this Qm as it is. U का मतलब होता है units. मैंने आपको बताया था कि CBSE point of view से हमें तीन fundamental quantities के unit use करने हैं. The three fundamental terms are m, l, and t. We have already discussed. The three fundamentals are, one is a mass, length, and time. ध्यान से देखना, इस u1 को किसमें मैं लिख रहा हूँ? u1 के लिए मैंने क्या लिख दिया? Mass, length, and time. Unit किसके बेटा? तीन fundamental terms की unit. That's why I'm writing it as m, l, t. अगर n1, u1, u1 है तो m1, l1 और t1 लिख देता हूँ. और इन तीनों की पावर लिख दो, a, b एंड द थर्ड वन इज हैविंग द पावर c.
Am I clear about the quantity Q? And one as it is मैंने दिया U का मतलब unit. किसके बाद हो रही है unit की? Fundamental quantities थे. Fundamental कौन-कौन से थे? M, L and T. तो मैंने क्या लिखा? M one, L one, T one, power A, B and C. Suppose number three. इसको convert करते हैं. क्या लिखूँ? Q. And two as it is. Now U two. U two stands for the unit of the fundamental again. Instead of writing M one, L one, T one. Can I write it as M2, L2 and T2 again having the same power A, B and the third one is having power C. This is number 4. Am I clear? Once again, in order to specify a physical quantity, the two parameters should be there. One is a number, second is a unit. Number change ho jate hain, unit change ho jate hain jab hum system change karte hain. But kya change nahi hota hai? Quantity change nahi hoti hai. So, humne kya likha? एक क्वांटिटी Q है, नंबर उसका M1 है, यूनिट की बात करें, व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट द यूनिट्स, तो यूनिट्स मेनली फंडामेंटल क्वांटिटीज की बात, क्योंकि ड्राइव क्वांटिटीज बहुत सारी हैं, हैविंग सो मेनी यूनिट्स हियर, सो हमें फिलहाल फंडामेंटल क्वांटिटीज की बात करनी है, तो मैंने U1 के लिए क्या लिखा, इट इज M1, L1, T1, पावर A, B एंड C. सिमिलरली U2 के लिए क्या लिख दिया, M2, L2, T2, पावर A, B एंड C. नाउ फ्रॉम थर्ड एंड फोर्थ, फ्रॉम थर्ड एंड फोर, लेफ्ट हैंड साइड दोनों सेम है, अभी आपको बताया कि फिजिकल क्वांटिटी चेंज नहीं होती है, बेटा कभी भी फिजिकल क्वांटिटी चेंज नहीं होगी, नंबर और यूनिट चेंज होते हैं. सो इफ द लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल, कैन आई इक्वेट द राइट हैंड साइड आल्सो, द राइट हैंड साइड इक्वेट करता हूं, एम वन, एम वन पावर ए, एल वन पावर बी एंड टी वन पावर सी इज इक्वल टू एम टू, बट इन दोनों को इक्वेट कर रहा हूं, एम टू M2 power A, L2 power B and T2 power C. इन दोनों को इक्वेट कर दिया मैंने. Now the finally, I have to find out the formula for N2. N2 का formula find out करना है. ध्यान से देखो, इस पूरी term को इसके नीचे लिखा आता है. And we got the final formula for this third use of dimensional analysis. N1 as it is. Look at this one. एक step combine कर रहा हूँ. Check it out. क्या करना है मुझे, अब इस पूरी टर्म को इस टर्म के नीचे लेकर आना है. कैन आई राइट दिस टर्म एज m1 अपॉन m2 पावर a, m1 अपॉन m2 की कंबाइन कर देना है पावर a, साथ में l1 अपॉन l2 पावर b एंड t1 अपॉन t2 पावर c. सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर द थर्ड यूज ऑफ डाइमेंशनल एनालिसिस. आई एम एक्सप्लेनिंग इट अगेन कि अगर किसी फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करना है तो दो पैरामीटर चाहिए, नंबर और यूनिट. नंबर और यूनिट चेंज हो जाते हैं अगर हम सिस्टम चेंज करते हैं, बट फिजिकल क्वांटिटी कभी चेंज नहीं होती है. तो हमने एक सिस्टम लिया, उसके अंदर नंबर n1 है, यूनिट u1 है, सिस्टम चेंज करा तो नंबर n2 बन गया, यूनिट u2 बन गया, क्वांटिटी सेम रही. जब हम यूनिट की बात कर रहे हैं तो यूनिट का मतलब द यूनिट्स ऑफ द फंडामेंटल. तो तीन फंडामेंटल क्वांटिटीज क्या थी, मास, लेंथ एंड टाइम. U1 था, फर्स्ट सिस्टम था जिसमें मास m1, l1, t1 पावर abc, सेकंड में m2, l2, t2 पावर abc, क्वांटिटी सेम थी. राइट हैंड साइड पे इक्वेट करा एंड वी गॉट अ वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला फॉर दिस पर्टिकुलर टॉपिक, दैट इज n2, दैट इज l1, m1 / m2 पावर a, l1 / l2 पावर b एंड t1 / t2 पावर c. सो वी विल यूज दिस फार्मूला फॉर द होल टॉपिक, that is to convert one system of unit into another. Let's start the questions based on the third use of the dimensional analysis, that is to convert one system of unit into another. आपको फिलहाल सिर्फ दो पॉइंट याद रखने हैं जो मैक्सिमम 11th और 12th के अंदर मैक्सिमम यूटिलाइज होंगे. The two units of the force, just like हम force की बात करते हैं, force के मेनली दो टाइप के यूनिट यूटिलाइज करने हैं. The first one is the SI unit and second is the CGS unit. SI unit of the force, सबको पता है क्या होता है बेटा, न्यूटन होता है. The SI unit of force is Newton. Similarly, the CGS unit of the force is dyne. Dyne बोलते हैं इसको. The CGS unit of force is dyne. तो this is the first physical quantity जिसके दोनों unit आपको याद रखने हैं जब तक आप फिजिक्स पढ़ते हो. देन द नेक्स्ट वन, दैट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट वन, दैट इज ऑफ द एनर्जी. एनर्जी के भी बेटा दो टाइप के सिस्टम, दो टाइप के यूनिट, वन इज द सीजीएस एंड सेकंड इज द एसआई. एसआई यूनिट सबको पता है, द एसआई यूनिट ऑफ एनर्जी इज जूल एंड द सीजीएस यूनिट ऑफ एनर्जी इज ईआरजी, अ बोलते हैं इसको.
सो ये दोनों फिजिकल पैरामीटर्स को आपको ध्यान में रखना है जो फ्रिक्वेंटली यूज होंगे. फोर्स का एसआई यूनिट न्यूटन, फोर्स का सीजीएस यूनिट जो होता है सीजीएस सिस्टम के अंदर क्या होता है डायन होता है. एसआई यूनिट ऑफ एनर्जी इज जूल एंड द सीजीएस यूनिट ऑफ एनर्जी इज अर्थ. सो पहले हम ये दोनों न्यूमेरिकली कंप्लीट करते हैं दैट हाउ टू कन्वर्ट न्यूटन इंटू डायन और कैन आई से दैट how to convert SI unit of force into the CGS. Then we will discuss how to convert joule into erg, or you can say that how to convert SI unit of energy into the CGS. Zaruri nahi hai ki SI to CGS hi hota hai. You can also convert CGS to SI, CGS to SI, erg to joule, dyne to newton. So let's start with the first two basic numericals. That is how to convert Newton into Dyne. तो ये बेटा please याद रखना आपने. Newton is the SI unit of force, Dyne is the CGS unit of force. ये दोनों fixed topics हैं. Basic हैं. सबसे पहले numerical इसी से start होते हैं. SI unit of energy is joule and the CGS is erg. So at first we will discuss these two questions. Listen very carefully about the steps related with that. क्योंकि अगर आपने एक क्वेश्चन कंप्लीट कर दिया तो बाकी क्वेश्चन इसमें भी बेटा वही सेम. पहला टाइप के क्वेश्चन में हम सीजीएस के क्वेश्चन यूज करेंगे एंड द सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन वी विल डिस्कस द टिपिकल वन कॉम्पिटिटिव यू कैन से दैट. सो टाइप फर्स्ट न्यूमेरिकल्स की बात करते हैं. सो वी विल यूज द फर्स्ट न्यूमेरिकल एज कन्वर्ट. सो वी हैव टू एट फर्स्ट कन्वर्ट वन न्यूटन ऑफ फोर्स इंटू डायन. हमें न्यूटन को डायन में कन्वर्ट करना है. चीजों ध्यान रखना जरूरी नहीं है लिख कर आए वन न्यूटन ऑफ फोर्स क्योंकि न्यूटन आपको पता होना चाहिए न्यूटन इज द यूनिट ऑफ फोर्स. तो फोर्स लिखकर आए नहीं लिखकर आए डजंट मैटर. ये भी लिखकर आ सकता है कन्वर्ट वन न्यूटन इंटू डायन ये भी लिखा सकता है. नाउ प्लीज चेक इट आउट. वन न्यूटन कैन वी से दैट वन इज एन वन न्यूटन इज यूवन. अभी क्या पढ़ा हमने वी हैव टू कन्वर्ट इट इनटू डैश डायन. कैन बी सेड डायन इज द यूनिट दैट इज यू टू. सोचो क्या रह गया एन टू रह गया. एन टू हमें नहीं गिवन दैट वी हैव टू फाइंड आउट. बेटा हमने डिस्कस किया कि फिजिकल क्वांटिटी है वो फिजिकल क्वांटिटी क्या है फोर्स उसका नंबर कितना है वन और यूनिट कितने हैं यू वन. न्यूटन इज अ यूनिट. This is the first system. Can I say this is the SI system? अभी आपको बताया न्यूटन इज द यूनिट ऑफ फोर्स इन द SI सिस्टम. डायन दे रखा है दैट इज यू टू दे रखा है. क्या नहीं गिवन है एन टू नहीं गिवन है और क्या है ये इज इट सीजीएस सिस्टम. सो क्या करना है मुझे आई हैव टू कन्वर्ट SI सिस्टम इन टू द सीजीएस सिस्टम. आई हैव टू कन्वर्ट न्यूटन इनटू द डायन. आपको चेक कर लेना है बेटा जस्ट लाइक मैंने अभी पिछले टॉपिक में लिखा एन वन यू वन इज इक्वल टू एन टू यू टू लिखा था. यहां पर चार में से तीन पैरामीटर्स गिवन है नंबर गिवन है यूनिट गिवन है यूनिट गिवन है तो बाकी क्या रह गया एन टू रह गया जिसका अभी हमने फॉर्मूला ड्राइव कर लिया. सो लिसन वेरी केयरफुली अबाउट द स्टेप्स रिलेटेड विद दैट. सो स्टेप फर्स्ट सबसे पहले आपको चेक करना है कि फिजिकल क्वांटिटी कौन सी क्वांटिटी है फिजिकल इट इज फोर्स और आपने क्या करना है उसका डायमेंशनल फॉर्मूला लिख लेना है. क्या होगा डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ द फोर्स इट इज एम वन एल वन टी माइनस टू. क्लियर. स्टेप टू एम की पावर को ए लिख लेना है एल की पावर को बी लिख लेना है और टी की पावर को सी लिख लेना है. व्हाई आई एम डूइंग दिस पार्ट क्योंकि अपने अभी एन टू का फॉर्मूला ड्राइव करा था बच्चों. क्या था एन टू का फॉर्मूला एन वन अभी ड्राइव करा हमने एम वन अपॉन एम टू पावर ए एल वन अपॉन एल टू पावर बी एंड टी वन अपॉन टी टू पावर सी. सोचो अगर मुझे एन टू निकालना है क्या क्या पैरामीटर मुझे पता होने चाहिए. मुझे ए बी और सी पता होना चाहिए वो मैंने निकाल लिया. कैसे निकाला पहले मैंने फिजिकल क्वांटिटी लिखी देन उसका डायमेंशनल फॉर्मूला लिखा और फिर m की पावर को a, l की पावर को b और t की पावर को c लिख लिया. सो a, b और c मैंने निकाल लिए. देन मूव ऑन टू स्टेप थर्ड दैट इज m1. मैंने ऊपर ही लिख दिया m1 कितना जल्दी बोलो जो भी फर्स्ट पैरामीटर के साथ नंबर लिखा होगा दैट इज द वैल्यू ऑफ m1. m1 कितना है 1. m1 भी पता चल गया.
सोचो एंट्री निकालने के लिए अब क्या रहेगा, क्या फाइंड आउट करना रहेगा, ए बी और सी पता चल गए, एन वन पता चल गए, अब रह गया मेन स्टेप, स्टेप फोर, दैट इज ध्यान से बनाना, क्या एसआई सिस्टम को सीजीएस में कन्वर्ट करना है। एसआई सिस्टम में आप लिख लिया करोगे एम वन एल वन टी वन और सीजीएस में लिख लिया करोगे एम टू एल टू टी टू। जिन बच्चों ने सबसे पहला लेक्चर सुना था आपको याद होगा कि एसआई सिस्टम में मास मेजर होता है किलोग्राम के अंदर, लेंथ मेजर होती है मीटर के अंदर और टाइम मेजर होता है सेकंड के अंदर। जिन्होंने नहीं देखा वो प्लीज फर्स्ट लेक्चर देखोगे मेरा, उसके अंदर मैंने चारों सिस्टम्स डिफाइन करे हुए हैं कि एसआई सिस्टम में मास किसमें मेजर होता है, लेंथ किसमें मेजर होती है और टाइम किसमें मेजर होता है। सिमिलरली इन द सीजीएस सिस्टम मास इज मेजर इन, यस मास इज मेजर इन ग्राम, length is in centimeter and time is in second. So now I have all the parameters in order to find out the value of n2. n2 nikalte hain, n2 mujhe nikalna hai, yes what is the value of n1, n1 kitna hai, it is 1, okay what is m1, m1 kitna hai, it is 1 kilogram divide by m2 kitna hai 1 gram, power kitni hai a, a check karo kitna hai, is it 1, then length बोलो l1, l1 कितना है बेटा, it is 1 meter, what is l2, is it 1 centimeter power v, v कितना है, it is again 1, time 1 second divide by again 1 second power कितनी है minus 2। I hope you understood all these steps। सबसे पहला पॉइंट क्या था, physical quantity लिख लो, उसका dimensional formula लिख लो, पावर्स लिख लो, जो इनिशियल एम वन गिवन है वो लिख लो, देन वी हैव टू चेक इट आउट कि किस सिस्टम को किस में कन्वर्ट करना है। वंस अगेन न्यूटन इज द एसआई यूनिट, याद रखो, एंड दैट इज द सीजीएस। तो क्लियर बनाना चाहिए कि वी हैव टू कन्वर्ट द एसआई सिस्टम टू द सीजीएस सिस्टम। सिमिलरली अगर गिवन होता है डायन टू न्यूटन कन्वर्ट करना है तो डेफिनेटली आई हैव टू कन्वर्ट सीजीएस सिस्टम टू द एसआई सिस्टम। नाउ आई एम पुटिंग ऑल दीस वन, वन tell me 1 kilogram how many grams, is it 1000 gram divided by 1 gram, aapne hamesha bade wale term ko change karna hai, power 1, meter how many centimeter, 100 centimeter upon 1 centimeter power 1, second second cancel ho gaya, power ko dekhne ki zarurat hi nahi hai to usko chhod rahe hain, so tell me the answer, is it 1, 1 gram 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 cancel ho gaya, so usme 1000 bach gaya, सेंटीमीटर सेंटीमीटर इट इज 100 रह गया, सो इज इट 3 और 2 5, 10 टेस्ट टू पावर कितना हो गया 5, ये किसकी वैल्यू है, इज इट n2 की वैल्यू है, n2 की वैल्यू है 10 टेस्ट का 5 आई तो मुझे n2 ही तो निकालना था, मुझे n2 निकालना था, तो n2 की जगह क्या लिख दो 10 टेस्ट टू पावर 5 डायन, तो सोचो पूरा हो गया क्वेश्चन, n1 गिवन था, u1 गिवन था, U2 गिवन था, निकालना क्या था N2, तो N2 कितना आ गया 10 रेस पर 5, तो अब ये दिमाग में रख लो न्यूमेरिकल के लिए कि 1 न्यूटन कितने डायन के इक्वल होता है, 1 न्यूटन इज इक्वल टू 10 रेस टू पावर 5 डायन। न्यूटन इज द एसआई यूनिट एंड द डायन इज द सीजीएस यूनिट। सोचो अगर यहां पर 10 होता तो 10 न्यूटन होता तो एक पावर और बढ़ जाती, तो 10 न्यूटन इज इक्वल टू, अरे इट इज 10 रेस पावर 6 डायन, सो दिस इज द वे टू कन्वर्ट वन सिस्टम ऑफ यूनिट इनटू अनदर। वंस गेट एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो ये टर्म और अच्छे से क्लियर हो जाए। सो द अनदर क्वेश्चन बेस्ड ऑन द थर्ड यूज दैट इज टू कन्वर्ट वन सिस्टम ऑफ यूनिट इनटू अनदर, एक सिंपल सा क्वेश्चन दोबारा और डिस्कस कर रहे हैं। अब ये टाइप 1 का क्वेश्चन ही है, दिस इज अगेन द टाइप 1 क्वेश्चन। आई हैव टू कन्वर्ट 10 जूल of energy into erg. I have to convert 10 joule of energy into erg. So this is another question. So at first मैंने भी आपको क्या बताया, energy given आए या नहीं आए doesn't matter, आपको पता होना चाहिए कि when it is given to us as joule, तो joule is the unit of energy, तो याद रखना एनर्जी लिख भी आ सकता है और नहीं भी अगर आता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो टेल मी 10, 10 इज द नंबर m1, जूल इज द यूनिट दैट इज u1, अर्ग इज द यूनिट u2, तो क्या रह गया n2, n2 हमें निकालना है। सो अगेन द सेम प्रोसेस,
ध्यान से देखना, स्टेप्स वाइज वैसे डिस्कस करते हैं, स्टेप फर्स्ट की बात करते हैं। स्टेप फर्स्ट, सबसे पहला पैरामीटर चेक करना कौन सा है? द फर्स्ट वन इज द एनर्जी। एनर्जी इज द फर्स्ट पैरामीटर। Its value is, sorry, its dimensional formula is M1 L2 T-minus 2. Just like the previous case, सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या होता है? We have to find it out कि ये कौन सी physical quantity है, और physical quantity को check करने के बाद, we have to write the dimensional formula of it. Yes, step 2. M power is equal to A, L power is equal to B, और T की पावर को हमने C लिखना होता है। Now the third step, once again we have to find out N2, N2 का formula एक बार फिर लिख रहा हूँ, the formula is M1, M1 upon M2 power A, L1 upon L2 power B, T1 upon T2 power C. So in order to get the value of N2, हमें क्या क्या चाहिए? N1 चाहिए, A, B और C चाहिए, M1, M2, L1, L2 और T1, T2 हमें find out करने होते हैं। So the next step is N1. N1 पता है सबको कितना है? What's the value of N1? It is 10. Now the fourth, again important one. Joule to Erg. Can we say that Joule is the SI unit? मैंने आपको बोला है ये सिर्फ ये दो पैरामीटर, एक तो फोर्स और एक एनर्जी, सिर्फ इसको ध्यान में रखना है, बाकी हम कन्वर्ट करा करेंगे, उसके अकॉर्डिंगली आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे, बट ये दो यूनिट जो है, दो फिजिकल क्वांटिटीज को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। सो एसआई सिस्टम से किसमें आना है हमें? सीजीएस सिस्टम के अंदर। सो फोर्थ स्टेप, हमने एसआई सिस्टम को सीजीएस में कन्वर्ट करना है। एसआई सिस्टम में अगेन वही सेम, M1, L1, T1, सीजीएस में M2, L2 एंड T2। टेल मी अगेन, मास एसआई सिस्टम में किसमें होता है? किलोग्राम, ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट दैट। लेंथ इज इन मीटर, टाइम इज इन सेकंड्स। अबाउट द मास, M2 इन द सीजीएस इट इज 1 ग्राम, इट इज 1 सेंटीमीटर एंड इट इज 1 सेकंड। नाउ अगेन वी हैव ऑल दीस पैरामीटर्स, पुट करते हैं और फाइनल आंसर निकालते हैं। सो वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ N2। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ N1? N1 बताओगे, इज इट 10? What is M1? It is 1 kilogram upon 1 gram power 1. That is A1. Then L1. L1, what's the value of L1? Is it 1 meter upon 1 centimeter power 2? 1 second upon 1 second power minus 2. Okay, 10. 1 kilogram, 1000 gram, divide by 1 gram, पावर 1 मीटर, 100 सेंटीमीटर अपॉन 1 सेंटीमीटर पावर 2, ये तो फिर वही 1 हो गया, छोड़ देते हैं इसको। सो इज इट 10 इनटू, टेल मी इज इट 1000 एज इट इज इनटू, ये कैंसिल हो जाएगा, डेफिनेटली इसको कैंसिल करना है, सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए। 100 की पावर 2 इज इट 100 स्क्वायर हो गया, तुम स्टेप्स रिड्यूस कर लेना बच्चों। 10 into 1000 into 100 into 100 is it 1, 3, 4, 6 and 8. इसका मतलब it comes out with 10 raised to power 8, N2 की वैल्यू कितनी आ गई? It is 10 raised to power 8, N2 की वैल्यू 10 raised to power 8. So it means 10 joule किसके इक्वल होता है? 10 raised to power 8 अब। तो फिर 1 joule, 10 joule is equal to 10 raised to power 8 a. बेटे numericals में भी direct formula utilize होना है, तो 1 joule किसके equal हो? Is it 10 raised to power 7 a? So just like अभी हमने discuss किया था, 1 newton 10 raised to power 5 dyne के equal होता है, similarly 1 joule is equal to 10 raised to power 7 a. ये दोनों का जो कन्वर्जन है SI टू CGS, ये वैल्यूज भी आपको एज इट इज याद रखनी है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे न्यूमेरिकल कॉन्सेप्चुअल आते हैं जिसमें आपको डायरेक्ट वैल्यू लिखनी पड़ेगी, कि इफ यू वांट टू कन्वर्ट जूल, जूल इज अ SI यूनिट, अर्ब इज अ CGS, 1 जूल इज इक्वल टू 10 रेस्ट टू पावर 7 अर्ब, 1 न्यूटन इज इक्वल टू 10 रेस्ट पावर 5 डाइन। सो दैट्स अबाउट द थर्ड यूज ऑफ द डायमेंशनल एनालिसिस, दैट्स अबाउट द फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन। जिसके सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, टफ है, और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो एग्जामिनेशन के अंदर ये वाले सिंपल न्यूमेरिकल डेफिनेटली नहीं आते हैं। जो सेकंड टाइप ऑफ न्यूमेरिकल्स हैं,
वो उनके चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं. सो डेफिनेटली वी हैव टू मोर एम्फेसाइज ऑन द सेकंड टाइप ऑफ न्यूमेरिकल. बट डेफिनेटली ये बेसिक्स हैं. जब तक ये बेसिक क्लियर नहीं होंगे डेफिनेटली वी कांट मूव ऑन टू द सेकंड टाइप ऑफ न्यूमेरिकल. ओके नाउ मूव ऑन टू द सेकंड टाइप ऑफ न्यूमेरिकल विच आर मच मोर इंपॉर्टेंट देन द फर्स्ट टाइप ऑफ न्यूमेरिकल. अगर नॉर्मल पेपर बनता है तो नॉर्मल पेपर के अंदर फर्स्ट टाइप के न्यूमेरिकल्स आते हैं जो हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं. सो नाउ मूव ऑन टू द सेकंड टाइप ऑफ न्यूमेरिकल. श्योरिटी है कि अगर टीचर पेपर में क्वेश्चन डालेगा तो डेफिनेटली वो सेकंड टाइप से ही डालेगा. सो लिसन वेरी केयरफुली अबाउट द सेकंड टाइप ऑफ न्यूमेरिकल टाइप टू. नाउ अबाउट दिस वन एट फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस. हमने दो टाइप के सिस्टम पढ़े थे. वन इज द SI एंड सेकंड इज द CGS. नो डाउट FPS सिस्टम इज ऑल्सो देयर बट मेनली क्वेश्चन इन्हीं दोनों सिस्टम्स के बेस पर होते हैं. प्लीज लिसन वेरी केयरफुली अबाउट दिस वन. एज वी नो इन द केस ऑफ SI सिस्टम मास किलोग्राम में मेजर होता है, लेंथ मीटर में मेजर होती है और टाइम सेकंड में मेजर होता है. एंड इन द केस ऑफ द CGS मास ग्राम में मेजर होता है, लेंथ मीटर सेंटीमीटर में मेजर होती है और टाइम सेकंड्स में मेजर होता है. आपको सबसे पहले ये सारे पैरामीटर्स ध्यान में रखने हैं कि व्हेन किलोग्राम मीटर एंड सेकंड इज गिवन टू अस इट मींस वी आर टॉकिंग अबाउट द SI सिस्टम. एंड व्हेन ग्राम सेंटीमीटर एंड सेकंड इज गिवन टू अस इट मींस वी आर टॉकिंग अबाउट द CGS सिस्टम. लिसन वेरी केयरफुली. सपोज अगर मुझे यूनिट दे रखे हो ग्राम सेंटीमीटर और मिनट या किलोग्राम सेंटीमीटर या किलोग्राम मीटर और मिनट. चेक इट आउट. इसको चेक करो ग्राम ये कौन सा सिस्टम है. कैन बी से दैट ये तो ना तो ऐसा ही सिस्टम है क्योंकि किलोग्राम ठीक है मीटर ठीक है सेकंड होना चाहिए. ये क्या है मिनट. चेंज नहीं करना है कि मिनट को सर सेकंड में चेंज कर लेते. नहीं whatever is given to us उसको ध्यान से देखना है. can we say that किलोग्राम मैच हो गया मीटर मैच हो गया बट मिनट और सेकंड मैच नहीं. इसका मतलब ना तो ये ऐसा ही सिस्टम है. CGS के साथ कंपेयर करो डेफिनेटली दिख रहा है किलोग्राम की जगह ग्राम है मीटर सेंटीमीटर ये भी मैच नहीं हो रहा. can we say that ना तो ये ऐसा ही सिस्टम है ना ही ये CGS सिस्टम है. इसको बोलते हैं बेटा न्यू सिस्टम. न्यू सिस्टम का मतलब ना तो SI है ना ये CGS है ना ये FPS है. ये एक नया सिस्टम है. सिमिलरली कैन लुक एट दिस वन आल्सो. ग्राम मैच हो गया सेंटीमीटर मैच हो गया टाइम फिर मिनट में आ गया. डेफिनेटली ना तो ये CGS है ना ये SI है तो इसको बोलते हैं न्यू सिस्टम. तो सबसे पहला काम आपको ध्यान रखना है आप यूनिट चेक करोगे. अगर तो यूनिट किलोग्राम मीटर और सेकंड में है समझ जाओगे आप कि ये SI सिस्टम है. अगर वो ग्राम सेंटीमीटर और सेकंड दे रखा है समझ जाओगे वो CGS सिस्टम है. बट अगर आपको यूनिट इस वे में दे रखे मतलब एक पैरामीटर भी चेंज हो गया किलोग्राम मैच हो गया मीटर मैच हो गया बट सेकंड मैच नहीं हुआ. वंस अगेन आई एम सेइंग ये नहीं करना है कि मिनट को सर 30 सेकंड्स लिख लेते हैं. लिखेंगे बाद में लिखेंगे जब कैलकुलेट कर रहे हैं. इनिशियली कैन बी सेड दैट ये कोई भी सिस्टम नहीं बना ना तो ये SI दिख रहा है ना ये CGS है. ये है एक नया सिस्टम एंड दैट्स द की पार्ट ऑफ दिस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल जिसमें आपको क्या करना होगा. आपको SI सिस्टम को न्यू सिस्टम में कन्वर्ट करना है CGS को न्यू सिस्टम में कन्वर्ट करना है या न्यू सिस्टम को SI में या न्यू सिस्टम को CGS में. एंड दैट्स अबाउट दिस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन. सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल आल्सो. सो लिसन वेरी केयरफुली. पैरा न्यूमेरिकल बात कर रहा हूं. होपफुली ये जो मैंने बोर्ड पे लिखा है सबको क्लियर हो चुका होगा. अब इसके रिलेटेड एक क्वेश्चन करवाता हूं. मेन यू हैव टू प्रेडिक्ट whether it is a SI system, CGS system and the new system. Okay, listen. Question aata hai. Find the value of 100 joule on a system. Find the value of 100 joule paravolt. Joule is the SI unit. Clear ho gaya? Matlab SI unit ki baat ho rahi. Joule is the unit of energy. Do cheeze aapko yahan se pehle confirm kar leni hai. Ki pehli baat to SI system ki baat ho rahi hai. दूसरा जब मैंने जूल लिखा इट मींस आई एम टॉकिंग अबाउट द एनर्जी. उसने लिखा फाइंड द वैल्यू ऑफ 100 जूल ऑन अ सिस्टम विच हैज 20 सेंटीमीटर 250 ग्राम
एंड हाफ मिनट एज अ बेस यूनिट. नाउ जल्दी से मुझे बताओगे 100 जूल ऑन अ सिस्टम मतलब आपने एनर्जी को जिसकी यूनिट क्या दे रखे एस आई उसको कन्वर्ट करना है एक ऐसे सिस्टम में जहां पर लेंथ है 20 सेंटीमीटर मास है 250 ग्राम एंड द टाइम इज हाफ मिनट. कैन वी से दैट ये ना तो एसआई सिस्टम हुआ सोचो 250 ग्राम 20 सेंटीमीटर हाफ मिनट अभी क्या बताया ना तो ये एसआई सिस्टम हुआ ना ये सीजे सिस्टम हुआ तो डेफिनेटली ये क्या हुआ एक न्यू सिस्टम हुआ. इसका मतलब आई हैव टू कन्वर्ट एसआई सिस्टम टू द न्यू सिस्टम. ये आपको पता क्या होता है एनवन होता है जूल क्या हो गया ये यूनिट हो गए ये यूनिट हो गए. अब कंसिडर करो यूनिट क्यों मैंने लिख रहा हूं यूनिट का मतलब एक न्यू सिस्टम ना तो एसआई सिस्टम है ना सीजे सिस्टम है इट्स अ न्यू सिस्टम एंड दैट न्यू सिस्टम को मैंने क्या लिख दिया यू पे लिख दिया. सोचो क्या रह गया फिर वही हमें एन टू निकालना है. एम आई क्लियर अबाउट द पॉइंट कि ना एसआई है ना सीजे है. जब तक ये नहीं समझ आएगा वी कांट प्रोसीड फर्दर. बस एक सिंपल सा लॉजिक है यार एसआई सिस्टम है किलोग्राम मीटर और सेकेंड CGS है ग्राम सेंटीमीटर और सेकेंड. अगर मैंने इन तीनों पैरामीटर्स के अलावा कुछ भी बोला तो समझ लेना कि ना तो ये SI सिस्टम है ना ही ये CGS सिस्टम है ये एक न्यू सिस्टम है. इसका मतलब आई हैव टू कन्वर्ट SI सिस्टम इनटू द न्यू सिस्टम. चेक इट आउट स्टेप फर्स्ट याद होगा सबसे पहला काम जूल. जूल का मतलब एनर्जी. एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला बोल दू इज इट एम वन एल टू टी माइनस टू. ओके स्टेप टू बोलो एम की पावर ए एल की पावर बी और टी की पावर सी. ओके थर्ड पॉइंट बोलो एन वन कितना है एन वन की वैल्यू कितनी है 100. बट फोर्थ स्टेप इसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए क्योंकि यही सारा की फैक्टर रहेगा. फोर्थ स्टेप में आपने एसआई सिस्टम को न्यू सिस्टम में कन्वर्ट करना है. आपको पता है एसआई सिस्टम मतलब ये पहला सिस्टम एम वन एल वन टी वन लिख लें सेकेंड वाले सिस्टम में एम टू एल टू टी टू. एसआई सिस्टम वही सेम जो आप लिखते आ रहे हैं 1 किलोग्राम 1 मीटर एंड 1 सेकेंड. अब बताओ न्यू सिस्टम में क्या लिखना है जो गिवन है हमें क्या गिवन है उसमें लिखा हुआ है कि मास इज 250 ग्राम एज इट इज जो उसमें मेंशन है. लेंथ दे रखी है 20 सेंटीमीटर और टाइम दे रखा है आई थिंक द टाइम इज गिवन टू अस एज हाफ मिनट. हाफ मिनट हाफ मिनट इज़ द टाइम. आपने यहां पर नहीं चेंज करना उसको एज इट इज रखो. फिर चेक करो क्या एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें ग्राम सेंटीमीटर और मिनट हो. हाँ अगर यहां पर सेकेंड होता तो अलग बात थी. कैन वी से दैट ये एक न्यू सिस्टम है. I have to convert SI into the new system. छोटा सा पॉइंट इंक्लूड कर रहा हूं. अगर यहां पर जूल की जगह ERG अर्ग दे रखा होता तो क्या करते कैन बी सेड अगर यहां पे अर्ग लिखा होता उधर सेम होता तो क्या ये CGS सिस्टम हो जाता. तो क्या मुझे CGS को न्यू सिस्टम में कन्वर्ट करना था. दोबारा बोलो क्या पॉइंट बोल रहा हूं. अगर जूल है इट मीन्स इट इज SI और मुझे SI को न्यू सिस्टम में कन्वर्ट करना है. अगर यहां पर लिखा होता 100 ERG दैट इज अ इसका मतलब होता CGS. CGS को किसमें कन्वर्ट करता न्यू सिस्टम में. आगे पॉइंट बताओ यहां पर क्या लिखा जाता CGS यहां पर क्या लिखा जाता न्यू सिस्टम एज इट इज. अगर मैं यहां पर CGS लिखता तो क्या मैं मास को 1 ग्राम लिखता लेंथ को 1 सेंटीमीटर लिखता और टाइम को 1 सेकेंड लिखता. इट मीन्स In this question, I'm converting SI system to the new system. So all the terms are the same. अब हम formula लगाते हैं. वही same formula N2 का क्या है? N1, M1 upon M2 power A, L1 upon L2 power B, T1 upon T2 power C. Okay, tell me, what's the N1? N1 की value given है हमें. That is 100. What's the value of M1? Look at this one. M1 की वैल्यू 1 किलोग्राम. इंपॉर्टेंट पार्ट इज M2. M2 बच्चों इट इज 250 ग्राम. पावर की बात करूं 1 है. लेंथ की वैल्यू L1 कितना है इट इज 1 मीटर डिवाइड बाय 20 सेंटीमीटर. दिस वन L2 गिवन है. पावर 2
टाइम t1 की वैल्यू है बच्चों 1 सेकेंड डिवाइड बाय हाफ मिनट, पावर क्या है -2, a b और c हमें दिया है। नाउ चेक इट आउट, 1 किलोग्राम 1000 ग्राम डिवाइड बाय 250 ग्राम पावर 1, 1 मीटर 100 सेंटीमीटर डिवाइड बाय 20 सेंटीमीटर पावर 2, 1 सेकेंड, अब सेकेंड में कन्वर्ट कर लो, हाफ मिनट 30 सेकेंड्स, पावर कितनी हो गई -2। नाउ चेक इट आउट, 100 इनटू 250 कैंसिल हो गया, 4 आ गए, क्लियर है, 25 100 हो गया, इज इट 5 का स्क्वायर, तो एज इट इज होगा। नाउ दिस वन इज इंपॉर्टेंट पार्ट, चेक इट आउट कैसे लिखो, ध्यान से देखना जो स्टेप लिख रहा हूं, इज इट 1/30 की पावर -2, बेटा 1 की पावर -2 नहीं लिखना है, 30 की पावर कितनी होगी -2 होगी, कैसे सॉल्व करूं इसको, 100 इनटू 4 इनटू 25, अगर पावर को प्लस में लिखना है तो ऊपर ले आओ, तो क्या मैं इसको 30 का स्क्वायर लिखूं ऊपर लाके, कितना हो गया 100 इनटू 4 इनटू 25 इट इज 100, 30 का स्क्वायर कितना हो गया 900, तो आंसर चेक करो 9 इनटू 1 2 3 4 5 6 इज इट 9 इनटू 10 रेज टू पावर 6, ये किसकी वैल्यू है, दिस इज द वैल्यू ऑफ n2, इसका मतलब मैंने n2 फाइंड आउट कर लिया कितना 9 इनटू 10 रेज टू पावर 6, एंड दैट्स अबाउट अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन व्हिच वी हैव टू कन्वर्ट either SI to the new system, CGS to the new system, or new system to the SI, new system to the CGS. I'll give you the assignment based on this type of numerical, क्योंकि first type के numericals बहुत easy हैं. But I will give you the assignment particularly based on the second use, second type of question, in which अगर आपको once again SI given है, CGS given है, पता चल जाएगा. अगर एक parameter भी change हुआ, समझ लेना. ना ये SI है, ना ही ये CGS है, it is a new system and you have to proceed it accordingly. So in this हमें SI को new system में convert करा, बहुत सारे question I'll send to you, आप उनको complete करना है, second type question, and then we will discuss the doubts related.